نتبش بر محمد وعلى محمد بلند الصلوات اللهم صل على محمد وعلى دعا ہے خلاق کائنات اس صف اعضا کے مظلوم اس امیر کاروان کا صدقہ امام وقت منتقم خون امام حسین کے ظہور میں تاجیل فرما یا اللہ بحق امام صاحب الزمان علیہ الصلاۃ والسلام جب فرزند زہرا کا ظہور ہو اس حسین پہ رونے کا صدقہ ہم پہ ایک عنایت فرما دینا ہمیں امام زمانہ کے سپاہیوں میں شامل ہو کر دشمنان آل محمد سے آل محمد کے دکھوں کا بدلہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے میرے بھائی عزیز بزرگ مائیں بہنیں تشریف لائی، جتنے قدم چل کے آئے ہیں، مالک کائنات ہر قدم کو عبادت شمار فرما، ہر آنسو کو امام مظلوم کربلا کے زخموں کے لیے مرہم قرار دے۔ جتنے عزیز جتنے بزرگ سفر کر کے آئے، مالک ہم سے اور بانیان مجلس کی یہ صف اعضا، ان کی یہ نوکری ڈیوٹی، سادات عظام کا یہ سایہ، مالک کائنات بحق محمد و اہل بیت محمد اجر رسالت کے طور پر بارگاہ رسالت میں قبول فرما۔ سادات عظام کی نگری ہیں، بزرگوار اولیاء کرام کی نگری، مالک سادات کا سایہ تمام مومنین کے سروں پہ مستدام فرما۔ یا اللہ بحق محمد و اہل بیت محمد جتنی حاجتیں مومنین کے دلوں میں موجود ہیں، سارے مومنین دعا کرو مالک صاحب الزمان کے صدقے میں ان تمام دعاؤں کو اللہ قبول فرمائے۔ صلوات پڑھ لیجئے محمد و اہل بیت محمد کی ذات مقدس پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ مجلس کو ظاہر ہے آپ دور دراز سے تشریف لاتے ہیں، مجلس عبادت سمجھ کے آتے ہیں، جب تھوڑا ماحول مجلس کا بہتر نہ رہے تو آپ کی ذمہ داری، خصوصاً جوانوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آگے بڑھ کے مجلس کے ماحول کو بہتر کریں تاکہ مجلس کا ماحول بہتر ہو اور آپ کے ثواب میں اضافہ ہو جائے۔ جہاں جہاں تشریف فرما ہو ایک ایک قدم آگے بڑھ کے آئیں، مہربانی فرماؤ تھوڑے آگے بڑھ جاؤ، ثواب میں اضافہ ہوگا، میں یقین دلاتا ہوں کمی نہیں ہوگی، آگے آ جائیں۔ بسم اللہ، تشریف لیں۔ جہاں جہاں بیٹھے ہو آپ کی ذمہ داری ہے مجلس کے ماحول کو بہتر بنائیں تاکہ مظلوم کربلا کا یہ ذکر اپنی عظمت کے ساتھ جاری ہو، ساری رہے۔ صلوات پڑھیے محمد و اہل بیت محمد کی ذات مقدس۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدک و نستعینک یا اللہ یا مقیل العثرات یا کاشف الکربات یا مجیب الدعوات یا سامع الاصوات الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية امير المؤمنين صلوات الصلاة والسلام على خير خلق الله خير البرية وأفضل الأنبياء صاحب النعمة العظمى والحجة الكبرى ربيع الجتامى والعروة الوثقى شافع يوم الجزاء محمد
محمد المصطفى صلوات ساري وعلى آله الأتقياء النجباء الشرفاء لا سيما بقية الله صاحب الزمان روحي وأرواحنا له الفداء ولعنة الله على الأعداء أعدائهم أعداء الله من يوم ظلمهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال رسولنا المعظم صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من الحسين صلوات واجب الاحترام مومنین کرام خداوند عالم آپ کی سزاداری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور بانیان مجلس خادمین صف اعضا کو مالک اس کا بہترین اجر عطا فرمائے بغیر کسی طول و تمہید کے فرمان رسالت گرامی اماب حضرت ختم المرسلین سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سلامت رہیں صلوات پڑھو سارے اگر پڑھنا ہے تو بندے سارے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد حضور فرمان سرکار کا ہے اور یہ فرمان شیعہ کے بچے بچے کو ہی یاد نہیں بلکہ کوئی مکتبہ فکر ایسا نہیں ہے کہ جس کو یہ فرمان یاد نہ ہو مسلمان کے ہر مکتب فکر کی ہر کتاب میں ہر حدیث کی کتاب میں ہر تاریخ کی کتاب میں رسالت گرامی مآب کا یہ فرمان موجود ہے کہ سرکار نے ارشاد فرمایا حسین منی و انا آپ بول دیتے تو آپ کے ثواب میں اضافہ ہو جاتا اچھا بات جو کرنے کی ہے وہ یہ ہے عزیزان محترم کہ کوئی انکار تو کر نہیں سکتا کوئی مکتبہ فکر بھی یہ انکار نہیں کر سکتا کہ یہ حضور کا فرمان نہیں اچھا حضور کے فرمان میں قرآن کی تصویر کلیئر ہے اور بچہ بچہ جانتا ہے آپ کے اذہان اس بات پہ آمادہ ہیں کہ حضور خود تو کلام کرتے نہیں بولو بات اگر سمجھ میں آ رہی ہے جتنے بول سکتے ہو جی تو حضور خود تو کلام فرماتے نہیں اللہ فرما رہا ہے کہ یہ نہیں بولتا میں بلواتا ہوں بات سمجھ میں آئے تو بولیے بھئی حبیب میرا بولتا نہیں بلکہ میں بلواتا ہوں تو نتیجہ یہ نکلا کہ جو فرمان بھی حضور فرمائیں گے دو وہ در حقیقت مشیت پروردگار ہوگی یعنی اس بات پر اللہ بھی راضی ہے مصطفیٰ بھی راضی ہے اس جملے پر اللہ کہلوا رہا ہے حبیب خدا فرما رہے ہیں کہ اللہ چاہتا ہے حبیب ان سے کہو حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں جی آپ سلامت رہیں چونکہ بات آپ روز سنتے ہیں اس لیے آپ نے زیادہ توجہ نہیں فرمائی لیکن انشاءاللہ میں اپنی علمیت پہ تو مجھے ناز نہیں ہے لیکن دہلیز نجف کے نمک پہ بڑا ناز ہے میں ابھی آپ کی خدمت میں وہ خیرات پیش کرنے جا رہا ہوں جو میں شاہ نجف کی دہلیز سے بھیک میں مانگ کے لایا ہوں عزیزان محترم حسین منی و انا من الحسین حسین مجھ سے میں حسین سے توجہ طلب نقطہ ہے ہمارے بزرگ جو سفید ریش میرے بزرگ تشریف فرما ہیں ظاہر ہم ان کے بچے ہیں انہوں نے ہمیں ثقافت دی ہے اس ثقافت میں انہوں نے ہمیں رشتے بتلائے ہیں کہ یہ رشتے ہیں اور ان رشتوں کا نام یہ ہے بھائی جو تمہارا والد ہے یہ ایک رشتہ ہے والد اور اس کا بیٹا اس کا نام ہوگا باپ اس کا نام ہوگا بیٹا اگر ماں ہے تو وہ ماں ہے یہ بیٹا اچھا جی اگر وہ باپ کا کوئی باپ ہو تو وہ کیا لگے گا بولو دادا وہ دادا یہ پوتا رشتہ بھی پتہ چل گیا رشتے کا نام بھی پتہ چل گیا اچھا کوئی ماں کا والد ہو
नाना और ये निवास। अच्छा कोई बाप का भाई हो तो वो चचा हो गया, ये भतीजा। अच्छा कोई माँ का भाई हो, मामू हो गया, ये भांजा हो गया। तो ये रिश्ते भी आपने हमें समझाए और रिश्तों के नाम भी बताए। तवज्जो चाहता हूँ हुजूर, हर बंदे को दावत फिक्र दे रहा हूँ, आज तक कयामत तक कोई बंदा हमें यह भी समझा दे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने एक बात कहलवाई है और वो बात बड़ी अजीबो गरीब है। हुजूर ने फरमाया हुसैन उन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से हूँ। सरकार आधा फरमान तो समझ में आ गया कि एक रिश्ता है नाना और नवासे का, हुसैन रसूल से हैं, वो उनकी वालिदा के वालिद हैं, लिहाजा वो नाना हुए, हुसैन नवासा हुए, और जाहिर है नवासा नाने से होता है। ये रिश्ता भी समझ में आ गया, रिश्ते का नाम भी पता चल गया। मैं तमाम आलम इस्लाम को दावत फिक्र देखे ये जुमला अर्ज कर रहा हूँ कि नबी ने एक नया रिश्ता मुतारिफ करवाया है और फरमाया वा अना मिनल हुसैन, मुझे कोई जमाने का पढ़ा लिखा कोई बुजुर्ग ये बताए कि इस रिश्ते का नाम क्या है। सरकार कोई तो बताओ ना कि इस रिश्ते का नाम क्या है। भाई जब कोई बड़ा किसी छोटे से हो जाए ये एक नया रिश्ता है ना जी, ये आपने हमें नहीं बताया, बुजुर्गों ने हमें यह रिश्ता नहीं बतलाया, हमारी सकाफत ने हमें यह रिश्ता नहीं समझाया। ये तो रसूल ने रिश्ता बता दिया कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई बड़ा किसी छोटे से हो जाए, रिश्ता तो हो गया, सरकार इसका नाम क्या है, कोई नाम भी तो बताए कि इस रिश्ते का नाम क्या रखेंगे, वो बड़ा जिस छोटे से है इस छोटे को क्या कहेंगे, उस बड़े को क्या कहेंगे जो इस छोटे से है, कोई नाम नहीं ना किबला, कोई नाम है आज तक नहीं बताया। इसका मतलब यह हुआ कि आज तक फरमान आज फरमाया नबी ने या 1400 साल पहले, तो इसका मतलब यह हुआ कि 14 सदियां गुजर गई फरमान की समझ नहीं आई, वरना हम कोई ना कोई नाम कहते। तो इसका मतलब यह हुआ कि नाम नहीं रखा गया तो फरमान की समझ भी नहीं आई। क्यों? उसकी वजह यह है, पढ़े लिखे अब आपको दाव किबला, इसकी वजह यह है कि जिसने फरमान फरमाया है ना उसने फरमान की तशरीह कोई नहीं की। बोलो भाई बोलो, जिनको समझ आए मेरे साथ सफर करना है। पढ़े लिखे अब आपको दावत फिक्र है, जिनकी मजबूरी है वो बेशक पीछे रह जाए मुझे कोई अफसोस नहीं होगा, लेकिन मैं चूंकि हर मकतब फिक्र और हर तबके जहनी के मुताबिक पढ़ने वाले मौजूद हैं, जो कसीदा सुनना चाहते हैं बेहतरीन कसीदे मेरे भाई ने सुनाए, जो मसाइब सुनना चाहते हैं बेहतरीन मसाइब, तो जे हूँ मैं भी जाकर काम शुरू कर दिया तो इतने जाकर थोड़े हैं, बोलो पहले जाकर थोड़े थे जो एक जाकर नजफ से भी मंगवाना था, तो सरकार दहलीज नजफ से आया हूँ तो खैरात वहाँ की कुछ ले लें आप, जिस जिस को चाहिए वो सर उठा के मेरा साथ सफ़र करेंगे। अजीज़ा ने मोहतरम, आज तक हमें रिश्ता नहीं समझ आया, फरमान नबी की समझ नहीं ना आई, जो नया रिश्ता नबी ने निकाल दिया तो इसकी समझ इस वजह से नहीं आई कि जिसने फरमान फरमाया है ना उसने वजाहत की कोई नहीं, फरमान छोड़ दिया वजाहत नहीं की। अच्छा उनके बाद आने वाले उनके जानशीन सरकारे मौला मुत्तकियान फरमा देते कि मेरे सरदार ये कहना चाहते थे, उन्होंने भी तशरीह नहीं की। मौला हुसैन खुद कह देते मेरे नाना ये कहना चाहते थे, उन्होंने भी तशरीह, भाई 12 आइमा ने इस फरमान की तशरीह नहीं की, तो जब तशरीह हुई नहीं तो समझ खाक आना थी। बोलो भाई जब समझाने वालों ने फकत फरमान दिया तशरीह नहीं की तो किसी को समझ कैसे आती। तो तवज्जो चाहता हूं किबला, कोई आलम इस्लाम का बड़े से बड़ा मुफ्ती, कोई मुज्तहिद, कोई मर्द कलंदर है ऐसा जो सर उठा के कहे मोहम्मद ने तशरीह नहीं की, मैं बताता हूं मोहम्मद क्या कहना चाहते थे। बोलो भाई बोलो, खुदा आपको सलामत रखे। भाई जब उन्होंने तशरीह नहीं की तो कोई ऐसा बंदा बशर है जो ये कह दे कि मैं बताता हूं, किसी की औकात ही क्या है कि नबी के माफिस जमीर के बारे में अपनी लबकुशाई करे। तो आओ बात को खत्म करें, कहीं बात फैल ना जाए और वक्त बहुत ज्यादा ना हो जाए। किबला बस दहलीज नजफ को चूम चूम के जो खैरात मिली वो बस यही थी, सरकार की दहलीज पे सर रखे। जो मैंने पूछा सरकार ए फरमान तो फरमा दिया,
इसकी तशरीह नहीं की तो ये हम जाएं कहां? सरकार ने समझने के लिए, मारिफत हासिल करने के लिए फरमान फरमाया था ना, अब हम जहां कहां जाएं और इसकी मारिफत हासिल करें किससे? कोई मुज्तहिद, कोई मर्जे, कोई सैयद, कोई बुजुर्गवार, कोई आलिम, कोई मुज्तहिद हमें बता नहीं सकता कि रसूल कहना क्या चाहते थे। तो मेरे माफी जरमीर में आके शहंशाह विलायत ने इरशाद फरमाया, अगर फरमाने रसूल की मारिफत हासिल करनी है ना तो उससे पूछो जिसने नबी से ये कहलवाया है। जियो भाई आपके बुलंद हाथ, आपके जियो सलामत रहो, हाथ बुलंद हैदरी। आप जी, आप जी, बेदार मजमा, बेदार अजहान, पढ़े लिखे अब आपको दावत है फिक्र भाई, उसी से कहो जिसने कहलवाया है। अच्छा तो आओ सारे मिलकर उसकी बारगाह में, या अल्लाह तूने नबी से कहलवा भी दिया, आगे वजाहत भी नहीं करने दी, तो अब फरमा तेरा नबी क्या कहना चाहता है और आप क्या कहना चाहते हैं। तो तवज्जो फरमाना, शहनशाह विलायत की दहलीज पर, नजफ अशरफ की खाक पर सोए हुए, जो उसने मेरे माफी जमीर ने बात की वो अब तक पहुंचा दूं? तैयार बैठे हो? पहुंचा दूं? तवज्जो भाई, आज तक ये रिश्ते समझ में नहीं ना आए, आज तक ये रिश्ते समझ में नहीं ना आए, तो उसने आवाज दी आप तक पहुंचाने के लिए कि झामरा में जाना, गिरदो नवाह के आए हुए मोमिनीन को सबको पैगाम देना, ताकि ये सारे अली वाले जमाने को बताएं जो टकरे मार रहे हैं इश्क मुस्तफा के हवाले से, मोहम्मद की मारिफत को हासिल करना चाहते हैं, या नबी के नारे लगा रहे, उनको बताना कि कयामत तक तुम टकरे मारते रहो, नबी के इस फरमान की मारिफत हासिल नहीं कर सकते। मैंने कहा या मौला क्यों? कहा इस वजह से, उनको बताना सारे जाके कि मोहम्मद के इस फरमान की मारिफत हासिल करने के लिए तुमने जो तराजू उठाया हुआ है ना, ये तराजू गलत है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, मेरे साथ रहिएगा। अभी बात की मैंने वजाहत तो की नहीं, लिहाजा आपके हाथ उठ गए। मैं पढ़े लिखे अब आपको बेदार दिमागों को सलाम पेश कर रहा हूं, अजीजाने मोहतरम, तराजू गलत है। पहले आप मुझे पुराने बंदे तशरीफ फरमा हो, मेरे बुजुर्ग चेहरे, आप पहले ये बताइए क्या आपके माशरे में सोना और लकड़ी एक ही तराजू पे तोले जाते हैं? बोलो भाई, एक ही तराजू पे तोलते हैं? नहीं नहीं भाई, सोने जवाहरात के तराजू और होते हैं, जिसको बात समझ आए वो तो अब साथ देना मेरा अजीजान भाई, इन जवाहरात के तराजू और होते हैं, लकड़ी लोहे अजनास के लिए तराजू और होते हैं। ऐसा अकलमंद बंदा नहीं कर सकता कि जिस तराजू पे सोना तोले उसी पे लकड़ियां रख दे, ऐसा बंदा जाहिल हो सकता है? अकलमंद पढ़ा लिखा बंदा ऐसा नहीं कर सकता। तो आवाज़े कुदरत आई, तू फरमाने रिसालत को परखना चाहता था और जिस मीजान पे रखा वो मीजान गलत है, जिस मीजान पे तोल रहे हो ये मीजान ही गलत है। अभी तक मेरे जवान हैरान है कि ये मीजान कहां से डाल लिया मौलाना, तो आओ मैं बताऊं, जमाने ने मुस्तफा के इस फरमान की मारिफत के लिए जो तराजू उठाया है ना, वो तराजू है रिश्तेदारी का। गौर फरमाना हुजूर, मैं आखिरी मजलिस तक, आखिरी लफ्ज तक आपको लेके जाऊंगा और जब मैं मिंबर छोड़ के उतरूंगा तो हर जुबान मेरे लिए दुआ गो होगी, मैं ये आपसे वादा करके जा रहा हूं। अजीजाने मोहतरम, आपने जो तराजू उठाया जमाने ने, वो तराजू गलत है और वो तराजू है रिश्तेदारी। आप पर रखना चाहते हैं मुस्तफा को रिश्तेदारी के तराजू पर? अल्लाह ने मुस्तफा की मारिफत के लिए रिश्तेदारी का तराजू नहीं दिया, तराजू कोई और दिया है। सर उठाइए मेरे जवान जितने तशरीफ फरमाओ, अब मैं आपसे बात कर रहा हूं अजीजाने मोहतरम। तो आवाज कुरान में दी उसने कि मोहम्मद की मारिफत मुझसे लो, मोहम्मद मेरा है, तो तू नाता पढ़ने वाले को लो मोहम्मद ले जाने, मोहम्मद मेरा है तो मुझसे मोहम्मद के बारे में पूछो, या इलाहा तेरे हबीब की शान क्या है? तो आवाज दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबियीन, खबरदार मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं। सर उठाना, तुम में से मोहम्मद किसी के भी बाप नहीं, बल्कि ये क्या है,
रसूल अल्लाह व खातम नबीहीन, बल्कि खुदा समझाना यह चाहता है कि जब मोहम्मद को मैं किसी का बाप नहीं बनने देता तो किसी का चचा बनने देता हूं, किसी का भतीजा बनने देता हूं, किसी का दामाद बनने देता हूं। भाई रिश्ते अपनी जगह है, रिश्ते दूर रखो, मेरे मोहम्मद के साथ रिश्तेदारियां मत निकालो। ये बस रसूल है, बस रसूल है। मतलब क्या है? मतलब ये है, अल्लाह चाहता है कि तुम मोहम्मद के साथ रिश्तेदारियों के चक्कर में मत पड़ो। रिश्तेदारियों के चक्कर में पड़ोगे मोहम्मद समझ में नहीं आएगा। ये है बस रसूल, तुम्हारा कुछ नहीं लगता, ये मेरा लगता है और वो रसूल है, और तुम इसे रिसालत के मिशन के तराजू से परखोगे तो तुम्हें मोहम्मद एक लम्हे में समझ आ जाएगा कि मोहम्मद है क्या। लिहाजा मोहम्मद के रिश्तेदार बनने की कोशिश ना करना, और अगर तुम्हें समझ नहीं आई तो फिर जाके जमाना जाहिलियत के लोगों में देखो, जिन्होंने रिश्तेदार बनने की कोशिश की उनका अल्लाह ने हशर क्या किया। जी मैं पढ़े लिखो अब आपसे खिताब कर रहा हूं, और मुझे कोई इसकी जल्दी नहीं है कि आप बहुत जल्दी हाथ खड़े करके नारे लगाएं। मैं चाहता हूं कि जवान मेरी बात को समझें और जो खैरात मांग के लाया हूं उसको लेने की और वसूल करने की कोशिश करें। अजीजाने मोहतरम, चचा बड़ा रिश्ता होता है या छोटा? बोलो सारे आप, चचा बड़ा रिश्ता होता है या छोटा? बड़ा रिश्ता, काबिल एहतराम होता है। बाप का भाई तो हुजूर के चचा का नाम है अबू लहब। अबू तालिब का भाई भी है, अब्दुल्ला का भाई भी है, अब्दुल मुतलिब का बेटा भी है, बनी हाशिम का खून भी है चचा भी। जब आवाज आई कि मेरा रसूल ऐलान कर दो, अंजर अशीरतकल अकरबीन, इन रिश्तेदारों को इकट्ठा करो, और दो चचा हैं नबी के, तवज्जो चाहता हूं, दो चचा हैं, एक है अली का बाबा हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, एक है अबू लहब। दोनों चचा है ना, जरा दोनों का फर्क देखो। हम क्यों कहते हैं उस रब्बे कुद्दूस ने जब कहा कि खाना खिलाओ, इनको बुलाओ और इनको पैगाम सुनाओ, तीन दिन तक पैगाम नहीं सुना। वो जो तीसरे दिन रोका तो अबू लहब ने जवाब दिया, उसने कहा बात सुनो, मैं इसको रसूल नहीं मानता, रसूल मान लो तो उम्मती बनना पड़ेगा, एहतराम करना पड़ेगा, वो मैं चचा हूं, ये भतीजा है, इसको चाहिए मेरा एहतराम करें, मुझे इसका एहतराम नहीं करना चाहिए। जब मैं रसूल मान लूंगा तो मुझे चचा नहीं बल्कि उम्मती बनना पड़ेगा, फिर मोहम्मद का एहतराम करना पड़ेगा, तो मैं इसको रसूल नहीं मानता, मैं चचा हूं, ये भतीजा है, बहुत प्यारा है, बहुत लाडला है, बहुत अजीज है, लेकिन मेरा रसूल नहीं, मेरा भतीजा है। मेरी रिश्तेदारी यह है कि मैं चचा हूं, यह भतीजा है, और इसी रिश्ते में कायम रहूंगा। जब अबू लहब ने अबू तालिब के इस भतीजे को हजरत रसूल खुदा को रसूल मानने से इनकार किया और चचा की रिश्तेदारी पे कायम रहा तो आवाज कुदरत आई, महबूब तू इसको जवाब ना दे, जवाब मैं देता हूं। फरमाया तब बद यदा अभी लहब व तब। जवान जी हैं जिनके हाथ बुला है दरी, आप जिए, मौला आपको किसी का मोहताज ना करे। तब बद यदा अभी लहब व तब। किबला यहां तक तो बात थी इल्मी गुफ्तगू, जिन्होंने सर उठाया मैं आपको सर करोड़ों सलाम पेश करता हूं, लेकिन अगले जुमले पर अगर नहीं बोलो ना, मेरे लिए वाहवा नहीं करनी, ना मुझे वाहवा चाहिए अजीजाने मोहतरम, लेकिन जिस शख्सियत का नाम ले रहा हूं खुदा की कसम सुबह कयामत तक वाहवा करते रहो ना, उस शख्सियत का हक अदा नहीं होता। बाकी आप जाने, आपका जमीर जाने, मैं जुमला खिताबत का कहने के लिए जा रहा हूं, जो खिताबत के रुमूज और औकाफ से वाकिफ हैं उनको दावत फिक्र दे रहा हूं। अजीजाने मोहतरम, एक था चचा, सगा चचा रिश्तेदारी पे अड़ गया, वफादारी का इख्तियार नहीं किया, मिशन रिसालत में मोहम्मद का मददगार नहीं बना, तो खुदा ने कहा मलऊन है, लांगती है, खुदा करे अबू लहब के हाथ टूट जाए। मैं आखिरी बंदे को दावत फिक्र दे रहा हूं, भाई चचा सगा वफादार नहीं बना, रिश्तेदार बना, कार रिसालत में मददगार नहीं बना, खुदा ने कहा मलऊन है, लांगती है, लेकिन उसके मुकाबले में एक बूढ़ा है जिसका नाम सलमान है, लगता कुछ नहीं। फरमाते हैं सलमान मिन्ना अहलल बैत। जियो, सलामत रहो जामने वालों। हे
हैदरी। जी आप जी हैं, मैं राजी हूं, मैं राजी हूं, हर बंदे पे राजी हूं। खुदा आपको किसी गम में न रुलाए। आले मोहम्मद के ये जश्न, आले मोहम्मद के फजाइल आपको नसीब रहे। अजीजा ने मोहतरम, लगता कुछ नहीं, तराजू दे दिया कि जो रिश्तेदार बनने की कोशिश करे वो लानती है, जो वफादार बनने की कोशिश करे वो मिन्ना अहलल बैत है। तो जुमला तो बड़ा मैंने अब कहना है अजीजा ने मोहतरम, जो मोहम्मद के सके चचा को रिश्तेदार नहीं बनने देता वो मोहल्लेदार को रिश्ता बनने देता है। हाजी सलामत अजीजा। तो अजीजा ने मोहतरम, रसूल को भी रिश्तेदार अजीज नहीं, क्योंकि उसको रिश्ते पसंद नहीं। वो चाह रहा है कि बस ये मेरा रसूल हो और बाकी सारे उम्मती रहें। अच्छा, अब जमाने को बड़ी तकलीफ है, पेट में मरोड़ उठते हैं जब खानदाने फातिमा का नाम आता है, बड़े मरोड़ उठते हैं, लोगों को बड़ी तकलीफ है कि ये जी रसूल के अपने बेटी है, दामाद है, निवासे हैं, और तुम्हारे कहने के मुताबिक तो दामाद और भी हैं। बोलो, और तुम्हारे कहने के मुताबिक तो दामाद और भी हैं, बेटियां और भी हैं। ये मुस्तफा ऐसा नहीं है जो एक बेटी को जन्नत का सुल्तान बना दे और दूसरी बेटियों के बारे में बात भी ना करे। ये कैसा रसूल है जो आपको कहता है कि बच्चों के दरमियान मुसावात रखो, खुद उसे दूसरी बेटियों की खबर भी नहीं आए। अजीजा ने मोहतरम, ऐसी बात नहीं, मैं आपकी खिदमत में, आपकी तर्जुमानी, बात बहुत लंबी है लेकिन मैं बहुत मुख्तसर के आपकी इस समाअत और इस बेदार अजहान पे एतमाद करते हुए जुमला कहने जा रहा हूं, मेरा जाया हुआ नुकसान हो जाएगा और मुझे दुख हो जाएगा। अजीजा ने मोहतरम, हर जवान मेरी तरफ देखे, आले मोहम्मद के घराने को बड़ी अजमत है, बेबहा अजमत। जितनी अजमत इनको अल्लाह के हुक्म के बगैर हरकत ना करने वाले नबी ने दी है, किसी और ने नहीं दी। भैया आखिर हद खत्म है, हद खत्म है एहतराम की, कि इधर फातिमा का कदम मोहम्मद की दहलीज को पार करे, इधर अल्लाह के हुक्म के बगैर हरकत ना करने वाला नबी उठ के खड़ा हो जाए। सरकार, इससे बड़ा एहतराम और क्या है, इससे बड़ी इज्जत और क्या है। बड़ा एहतराम और मकाम है रसूल अल्लाह के यहां आले मोहम्मद का। लेकिन ये तमाम शिया इज्तिमा की तर्जुमानी करते हुए मैं जमाने को बता देना चाहता हूं कि आले मोहम्मद को ये जितनी भी फजीलत है ना, ये मोहम्मद के रिश्तेदार होने की वजह से नहीं, बल्कि कार्य रिसालत में मोहम्मद का मददगार होने की वजह से है। आप जी, आप जी, पढ़े लिखे बंदों को दावत है फिक्र, इल्म सुनने वाले लोग चेहरे नजर आ रहे हैं शादाब के जो इल्मियत को सुना करते हैं। अजीजा ने मोहतरम, हक बनता है आपका कि इल्मी बातें यहां मिंबरों पे आए ताकि आइंदा नस्लें हमारी मुत्तले हों कि हमें क्या पढ़ाया और क्या सुनाया जा रहा है। अजीजा ने मोहतरम, मेरे बुजुर्गान जहां जहां तशरीफ फरमाओ, आले मोहम्मद को जितनी फजीलत है ये रिश्तेदारी की बुनियाद पर नहीं, ये रिश्तेदारी की बुनियाद पर नहीं, ये कारे रिसालत में वफादारी की बुनियाद पर। और एक जुमला मैं अभी कहता हूं, भाई आपके यहां अगर कोई बुजुर्ग हो जिसके दो चार बेटे फौत हो जाएं जवानी में, आखिर उम्र में अल्लाह एक बेटा दे तो कितना प्यारा होगा। बोलो, अपने पोतों से भी ज्यादा, निवासों से भी ज्यादा, भतीजों भांजों से भी ज्यादा, सारे खानदान से ज्यादा ये बच्चा प्यारा है कि तीन चार बेटे फौत हो गए, जवानी ऐसे गुजर गई, बुढ़ापे में अल्लाह ने वारिस दिया, कितना प्यारा होगा, है ना। अगर ये बात जहन में है तो आओ मदीने चलते हैं। मदीने में सहन खाना रसूल है, रसूल को अल्लाह ने तीन बेटे ले लिए मक्का में, जनाबे खदीजतुल कुबरा के बतन मुकद्दस से वो ले लिए, आखिर में जनाबे मारिया कब्तिया सलामुल्लाह अलैहा के बतन मुकद्दस से एक बेटा दिया जिसका नाम है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। और हजरत इब्राहिम जो इब्ने रसूल हैं उनका सन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बराबर है। मेरा जुमला जाया ना हो, मैं मेहनत कर रहा हूं अजीजा ने मोहतरम। अब एक दिन रसूलल्लाह अपने सेने खाना में तशरीफ फरमा है, खाना रिसालत और खाना वही के अंदर रसूल के एक जानू पर हुसैन, दूसरे जानू पर अपना बेटा इब्राहिम, कभी इसका रुखसार चूमते हैं, कभी इसका रुखसार चूमते हैं। अचानक हजरत जिब्रील आए और कहा, खुदा कह रहा है इनमें से एक रख लो एक दे दो।
जी जी पीछे रह गए तो मुझे अफसोस होगा, मेरी मेहनत का खून हो जाएगा। अजीजाने मोहतरम, भाई दो शहजादे हैं, एक है हुसैन, एक है हजरत इब्राहिम। आखिरी उम्र में नबी को अल्लाह ने दिया इब्राहिम बेटा, सन बराबर है मौला हुसैन के। एक तरफ बैठे हैं हुसैन, एक तरफ इब्राहिम। आवाज कुदरत आई, हबीब एक रख लो एक दे दो। पंचायती बंदे तशरीफ फरमाओ, बात बात में करूंगा। अजीजान मुझे इस जुमले का जवाब दें, होना क्या चाहिए था? होना यह चाहिए था, तवज्जो जी मेरा साथ दें, होना यह चाहिए था कि हुसैन है अली का बेटा और अली के हैं दो बेटे, मौला हसन अलैहिस्सलाम और मौला, बोलिएगा यार खुदा का वास्ता, भाई अली के दो बेटे हैं और रसूल का। अगर अली का बेटा कुर्बान हो जाए तो एक अली के पास रह जाएगा, एक हुसैन, एक हुसैन अगर कुर्बान हो जाए तो एक अली के पास रह जाएगा, एक रसूल के पास रह जाएगा। इसके बावजूद कि अली के दो बेटे हैं और रसूल का आखिरी उम्र में एक बेटा है, खुदा की कसम तारीख शिया सुन्नी गवाह है कि जब जिब्रील ने कहा ना कि अल्लाह कह रहा एक कुर्बान कर दो एक अपने पास रख लो, हुसैन को सीने से लगा के रसूल ने कहा मेरा इब्राहिम ले जाओ। और चाहता हूं अजीजान मोहतरम और दुनिया वालों, अकलें घास चरने चली गई है, अपने बच्चों से ज्यादा कोई प्यारा होता है? सरकार ये बात तय कर दी मोहम्मद मुस्तफा ने कि अगर रिश्तेदारी अजीज होती तो हुसैन कुर्बान करते। क़िबला अगर रिश्तेदारी, मोहम्मद को रिश्तेदारी चाहिए होती तो फिर हुसैन को कुर्बान करते, अपना बेटा बचा लेते। अपना बेटा बचाकर, अपना बेटा कुर्बान करके हुसैन अलैहिस्सलाम को बचाकर मुस्तफा पैगाम दे रहे हैं कि मुझे रिश्तेदारी नहीं, मुझे मेरा मिशन अजीज है। तवज्जो फरमा, तवज्जो फरमा। एक और लम्हा गुफ्तगू का, सरकार मैं अपनी बात को मुदल्लल करके जवानों के अजहान में उंडेल के जाना चाहता हूं। हदीसे किसा सारे पढ़ते हैं ना, सारे पढ़ते हैं हदीसे किसा, जरूर पढ़ें, अल्लाह बरकत अता फरमाए। बड़ी बड़ी मुश्किलें टलती हैं क्योंकि यह हदीस जनाब जहरा की हदीस है, यह कलाम बिनते पैगंबर का कलाम है, ये अल्फाज जनाब सैयदा के अल्फाज हैं, तो इनकी तलावत से यकीनन घरों में बरकतें आती हैं। तो अजीजा ने मोहतरम सैयदा का वो कलाम और उसका जो लुब्बे लुबाब है, मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लेना आपका, आपके अजहान मुझे मालूम है मेरे साथ जुड़े हुए हैं, लिहाजा ज़्यादा वक्त देने की ज़रूरत भी नहीं है और मैं बहुत जल्दी से लम्हा तय करके आगे गुजरने लगा हूँ। चादर के नीचे आ गए रसूल, तवज्जो चाहता हूँ, चादर के नीचे आ गए मुस्तफ़ा, तो चादर पर एक जुमला तो कहना बनता है, जिसकी चादर मोहम्मद के बदन की शिफा हो उसे जहरा कहते हैं। जियो जियो, हाथ बुलंद जी, हैदरी जी, आप जी, आप जी, जिस सैयदा की चादर के नीचे है कायनात का रसूल और फरमा रहे हैं फातिमा मेरे बदन में बहुत थकावट है, मुझे अपनी चादर दो ताकि मुझे शिफा मिल जाए। तवज्जो, चादर के नीचे रसूल, और आपको पता है इतने में सरकार हसन आ गए, कहा अम्मा जान मुझे नाना की खुशबू आ रही, कहा वो चादर के नीचे आए हजरत इमाम हसन, और जुमला आपको याद है तो फिर आप पीछे रह जाएं तो मुझे अफसोस होगा, जुमला आपको याद है, आप रोज पढ़ते हैं, हसन चादर के करीब खड़े होके क्या फरमा रहे हैं, अस्सलामु अलैका या जद्दा हो या रसूल अल्लाह। नहीं, आप पीछे रह गए, मैं जो कहना चाहता हूं शायद मैं पहुंचा नहीं सका। अजीजाने मोहतरम, हुसैन अगर रिश्तेदारी अजीज होती, अगर रिश्तेदारी का मसला होता तो हुसैन मौला हसन आके सलाम कर रहे हैं तो कहते अस्सलामु अलैका या जद्दा, ए मेरे नाना जान आप पर मेरा सलाम। लेकिन या जद्दा कहकर हसन अलैहिस्सलाम खामोश नहीं हुए, बल्कि क्या फरमाया, अस्सलामु अलैका या जद्दा हो या रसूल अल्लाह। मौला हुसैन आए, जद्दा नहीं कहा, अस्सलामु अलैका या जद्दा हो या रसूल अल्लाह।
मौला अली अलैहिस्सलाम आए, ये नहीं कहा ऐ मेरे भाई आप पर मेरा सलाम हो, ऐ मेरे चचा के बेटे आप पर मेरा सलाम हो। फरमाया अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अच्छा सगी बेटी तशरीफ लाई और ये नहीं कहा बाबा जान आप पे सलाम, बल्कि फरमाया अस्सलामु अलैका या अबता हो या रसूल अल्लाह। तो आले मोहम्मद के घर आने वाले कदम ब कदम रसूल पे सलाम कर रहे हैं, जद्दाह कह के सलाम नहीं कर रहे, बाबा जान कह के सलाम नहीं कर रहे, भाई जान कह के सलाम नहीं कर रहे, या रसूल अल्लाह कह के सलाम करके जमाने को पैगाम दे रहे हैं कि हमारी अहमियत रिश्तेदारी की वजह से नहीं, रिसालत के साथ वफादारी की वजह से है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। इजाजत है सरकार में सलामत जी, मौला सलामत रखे, मौला जिंदगियां तूले उम्र अता फरमाए, बुजुर्गवार तशरीफ ले आए, सैयद का साया मालिक सलामत रखे। अजान मोहतरम मैं ज़्यादा बिठाना नहीं, बीमार भी हैं बुज़ुर्ग भी हैं, बिठाना नहीं, बात मेरी नतीजा खेज हो गई। तो मैं बहरहाल आज इरादा था कि मैं मसाइब पढ़ता, लेकिन बुज़ुर्गवार तशरीफ़ लाएँ, मसाइब इनके ज़ाहिर हैं, मौला ने इनको इंतखाब किए मसाइब के लिए, तो इन्हीं के लिए हिस्सा छोड़ता हूँ। आपने तवज्जो फरमा ली, मेरा मैसेज पहुँच गया तो मैं समझूँगा मेरे सफ़र की थकावट उतर गई। और है हुज़ूर आले मोहम्मद, खुदा कह रहा है कि मोहम्मद को रिश्तेदारी के तराजू पे बोलो, नतीजा देने लगा, नतीजा देने लगा, रिश्तेदारी के तराजू पे तोलोगे कुछ भी मारिफत हासिल नहीं होगी। अल्लाह कह रहा रिश्तेदारी का तराजू फेंक दो, मिशन का तराजू उठाओ, और मिशन है मिशन रिसालत, मिशन है मिशन रिसालत। तो जो जो रिश्तेदार बनने की कोशिश करता रहा अल्लाह ने उसे लानती बना दिया, जो जो वफादार बनने की कोशिश करता रहा वो मिन्ना अहलल बैत बन गया। और आले मोहम्मद ने अपने किरदार से ये साबित किया कि रिश्तेदारी की बुनियाद पर हमारी अहमियत नहीं, कार रिसालत में मददगार होने की वजह से हमारी सारी अहमियत है। बात पहुंच गई हुजूर, मेरा आखिरी जुमला। अजीजाने मोहतरम अब तय ये करना है, अब फरमान को समझना है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। अजीजाने मोहतरम अब नतीजा खेज जुमला है जो आपके हवाले हो रहा है, वो ये है कि आप सब कलमा पढ़ते हैं ना, कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ते हो, अल्लाह नसीब करे, बोलो सारे। अब जाहिर है आप मेरी बात से पीछे रहेंगे तो मुझे बात लंबी करना पड़ेगी और ये किबला के हक में गुस्ताखी होगी, लिहाजा आप मेहरबानी फरमाएं मेरी बात के साथ रहें ताकि मैं जल्दी मिंबर सरकार को दूँ। अच्छा बंदे की उम्र हो 70 साल, पहले मैं कलमे की वजाहत करूँ कलमा है क्या, और आपको मुबारक हो कि आपको कलमा मोहम्मद नसीब है। सरकार किसी की 70 साल उम्र हो और वो मस्जिद में बैठ के ला इला इल्लल्लाह पढ़ता रहे, 70 साल में एक बार भी मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़े, 70 साल पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह दे नेड़े, ये मुसलमान है काफिर है? काफिर का स्टेटस क्या है? किबला निजासात जो शरीयत मोहम्मद में है ना, उन निजासात में एक है कुत्ता, एक है सूअर, एक है शराब, एक है काफिर। शराब हराम नहीं, शराब डबल हराम है, क्योंकि शराब नजस है भाई। शेर शेर का गोश्त खाना हराम है ना, शेर का गोश्त खाना हराम है, लूंबड़ी का गोश्त खाना, लेकिन शेर और लूंबड़ी और गीदड़ नजस नहीं, कुत्ता नजस है, कुत्ता नजस है, हराम ऊपर से नजस। किबला शराब हराम ऊपर से नजस, जिस तरह पेशाब और पाखाना नजस है इसी तरह शराब भी नजस है, गौर सुन लिया, ये शरीयत मुस्तफा है। और जिस तरह कुत्ता और सूअर नजस है ना, इसी तरह वो इंसान भी नजस है जो काफिर हो। मैंने लफ्ज इंसान इस्तेमाल किया ताकि बच्चों को इबहाम ना रह जाए, ये जानवर नहीं होता, ये होता दो टांगों वाला है, होता ये इंसान है लेकिन काफिर है। तो जो काफिर है
वो नजस है। बोलना, कल मैं मोहम्मद की अजमत बताने लगा हूं। 70 साल कोई तौहीद का इकरार करता रहे और 70 साल ला इलाहा ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता रहे, वो खुदावंद आलम इरशाद फरमाता है, जब तक तू मेरे हबीब का नाम अपनी जुबान पे जारी नहीं करेगा, कयामत तक मेरी तौहीद का इकरार करता रहे, ज़ाते अहदियत की निगाह में तेरा स्टेटस एक कुत्ते से ज्यादा नहीं है। जी आप जी हैं, आप जी हैं, ये कलमा मोहम्मद का मकाम है। तो किबला जल्दी से मुझे बोलिए, मोहम्मद का कलमा पढ़ते हो ना, तर्जुमा क्या है? मैं खत्म करने जा रहा हूं, 5 मिनट की ड्यूटी है मेरी। अजीजा ने मोहतरम तवज्जो चाहता, कलमा मोहम्मद सारे पढ़ते हो, कलमा मोहम्मद का तर्जुमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, यानी मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे। हो जियो, सारे बोलो, सारा मजमा बोले, तब मैं नतीजा अर्ज करूंगा। मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे या हैं? है ना। अच्छा, वो मदीने में कब्र किसकी है? उन पीछे पंचर भैया, पूरा मजमा पीछे रहे। मदीने में कब्र किसकी है? और रोजा मुबारक किसका है? वो गुम्बद खुजरा किसकी है? वो रोजे दी जाली चुम लेण दे, वो माड़ी वाले हमारे बुजुर्गवार किबला शाहजी जवार शाहजी, वो बड़े लतीफ़ जुमले कहा करते थे, आपके दोस्त यकीनन बुजुर्गवार के साथी थे, यकीनन इनकी याद ताज़ा हो गई। तो वो कहा करते थे मजलिस में कि यहाँ मस्जिदों में खड़े होकर नारे राग अलापते रहते हो, रोजे दी जाली चुम लैन दे, रोजे दी जाली चुम लैन दे, उत्थे जाए तेनू पता लगे। ए बंदा इंज मूँह करे ना तो चमाट इंज दी पौंदी, अद्धी दाड़ी पटी के उत्थे जा पौंदी। तो रोजे की जाली है ना, तवज्जो फरमा रहे हो तो, रोजे की जाली है ना। अच्छा, आपके दादा हुजूर की वहाँ कब्र है, तो आप उनके बारे में बात करें तो क्या कहते हैं? हमारे बाबा जी कहते होते हैं या कहा करते थे? बोलो, अल्लाह का वास्ता है, अल्लाह का वास्ता है यार, अब तो पीछे ना रहो भाई। आपके दादा पा की कब्र है, आप उनके बारे में बात करें तो क्या कहते हैं? दादाजी कहा करते थे या हैं? थे। तो जिसकी कब्र हो वो है नहीं होता। हूँ ये ना समझो भाई मौलवी लल्लाणू ही ले गया है, भाई मेरा अकीदा वही है जो आपका अकीदा है। मैं तो बच्चों को जवानों को समझाने लगा हूं कि अकीदे बगैर दलील के नहीं होते, दलील पैदा करो। अकीदा है तो उसकी दलील भी समझो कि दलील क्या है। अजीजा ने मोहतरम, रिश्तेदारी के तराजू में परखो, कयामत तक इस सवाल का जवाब नहीं है। आपके दादा आपके रिश्तेदार हैं ना, दुनिया से चले गए तो थे ना, हैं तो नहीं। तो रसूल का भी तो रोजा मौजूद है, रसूल की कब्र मुतहर भी तो मौजूद है, फिर कलमा पढ़ना चाहिए ना, मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे। क्यों तर्जमा पढ़ते हो? मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, इसका मतलब ये कि हर शिया सुन्नी जो ये कहता है कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, इसका मतलब ये है कि उसका अकीदा ये है कि मोहम्मद की हयात को अपने जैसी हयात में नहीं तोलना, मोहम्मद की हयात और है, हमारी हयात और है। जियो, आप जियो, आप जियो, ये समझदार मजमा जिए। जो इस अजीम आले मोहम्मद की खैरात को वसूल कर रहे हैं वो मजमा जिए, उनकी सेहत सलामत हो। नतीजे पे पहुंच गया अजीजा ने मोहतरम, तो इसका मतलब ये हुआ कि मुस्तफा की हयात क्या है? मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं का मतलब ये है कि मोहम्मद को जाहिरी बदन की मौत और हयात में नहीं देखना, बल्कि रसूल के मिशन में देखना है। अगर रसूल का मिशन जिंदा है तो मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, अगर मोहम्मद का मिशन खत्म हो गया है तो मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे। और मिशन है मोहम्मद, है मोहम्मद की रिसालत। अगर अब भी मोहम्मद की रिसालत जिंदा है तो मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, अगर रसूल की रिसालत खत्म हो गई तो मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे। इसी लफ्ज पे मिंबर में बुजुर्गों के हवाले कर रहा हूं। अजीजा ने मोहतरम, मोहम्मद का कलमा मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि मोहम्मद की रिसालत अभी तक जिंदा है। तो रिश्तों में तोलते रहो, मोहम्मद के फरमान को कभी समझ ना पाओगे। इस मिशन रिसालत के तराजू पे रख, तुझे एक लम्हे में समझ आ जाएगी, यहां से फौरन जन्नत तक मुंतकिल हो जाओगे। अब रखो इस मिशन रिसालत के तराजू पर मोहम्मद का फरमान। मोहम्मद फरमा रहे हैं, हुसैन मिन्नी
वअना मिनल हुसैन, कहना ये चाहते हैं जब तक मैं जिंदा हूं मेरा मिशन मेरी वजह से है, जब मैं चला जाऊं मेरी रिसालत की हयात का नाम हुसैन इब्ने अली।